बारी गलती भाई कर रहे हैं लड़की तो रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं कर। बात करते थे। अच्छा, तो घर वाला मतलब जबरदस्ती कर रहे थे। अच्छा, उसका घर वाला जबरदस्ती उसका शादी कर रहा था। तो बोली कि जयमाला पे आके डाल देना या मंडप बना के डाल देना, सिंदूर डाल देना। तो तुम जयमाला पे चढ़ करके सिंदूर डाल रहे थे, इसी दौरान दोनों पक्ष के लोग तुमको पीटा। नहीं खाली लड़की देने वाला पीटा, खाली लड़की देने वाला पीटा। बराती देने वाला चल गया। क्या नाम है तुम्हारा? मुकेश। कहाँ घर है? मुबारकपुर। लड़की का क्या नाम है? ललिता। कितने साल से अफेयर चल रहा? 13 से 14 महीने। 13 से 14 महीना। किस क्लास में पढ़ते हो तुम?